डंगा बुड़ी घटनार आसिला प्राथमिक तदंत रिपोर्ट। सरकार पाखरे हस्तगत होईछि डंगा बुड़ी घटनार प्राथमिक तदंत रिपोर्ट। तेबे प्रबल पवन जोगु डंगा बुड़ीथिबा प्राथमिक रिपोर्ट रु स्पष्ट होईछि। डंगारे 15 बदଳରେ 20टी लाइफ जैकेट रहितिला, किंतु सेगुड़िक व्यवहार होई नथिला बोली सूचना दैछन्ती परिवहन सचिव जी श्रीनिवासन। ए संपर्कित अपडेट पई वर्तमान फोन लाइन रे अछन्ती हम प्रतिनिधि दुर्गा प्रसाद षडंगी। दुर्गा प्रसाद, सबु दोष पवनर केमितिया देखुचन्ती तदंत रिपोर्ट को? नहीं देखो चिलिका डंगाबुड़ी घटनाटा यहाँ नुआ नुहे, जदिव बारंबार आगुरी घटी किंतु एथरक जो डंगाबुड़ी घटना घटला जहाँ प्राथमिक तदंत रिपोर्ट आसी आज निजे वाणिज्य और परिवहन सचिव गोटे श्रीनिवास जो सूचना देते गणमाध्यम को से सब हेवी विंड सकाशे प्राथमिक तदंत जना पड़ी हेवी विंड सकाशे डंगाटी बुड़ी ये जो अघटन घटी किंतु प्रथम कथा हूँ दोष लदित डंगा जी चालक से दि जाता 15टी लाइफ जैकेट बदल में 20टी लाइफ जैकेट डंगार मौजूद था किंतु ता सत्वे कौन भी गोटे पर्यटक बा यात्री जो माने थिले डंगारे से पिंधा जाय नथला बा से माने पिंधिथिले। तेणु जदि जीवन रक्षाकारी लाइफ जैकेट को जदि व्यवहार न होइथिबो निश्चित न होउची ताले कौन जीवन मध्य जेकोसी अघटन घटिले विपदपूर्ण हो पारे। तेणु एथिपाई मध्य प्राथमिक तदंतर जना पड़ी जे लाइफ जैकेट व्यवहार हो नथला एवं प्रबल पवन सकाशु डंगाटी उल्टी पड़ता एवं या सहित जो स्टांडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर अच्छी सेगुड़िक पालन हो नथिला प्राथमिक तदंत रिपोर्ट जना पड़ी। तो सरकार ए दिगरे अनुध्यान करुचंती एवं अनुध्यान आउरी विस्तृत कला परे निश्चित भावे कार्यानुष्ठान किए दोषी कहार अभियुक्त कौथिपाई सरकारी अधिकारी दायी बा से संपृक्त डंगा चालक दायी सेतिपे ता उपरे कार्यानुष्ठान नियाजिबो बोली स्पष्ट करिसंती सचिव। आपन सूचना पाई धन्यवाद दुर्गा। ये प्रतिनिधि दुर्गा प्रसाद षडंगी आपण मानकु अपडेट दउथले चिलिका डंगा बुड़ी घटना संपर्क में। प्राथमिक तदंत रिपोर्ट वर्तमान हस्तक्षेप होईछि सरकार पाखरे तदंत जा हस्तक्षेप होईछि तादरु जना पडुछि जे पवन जोगु डंगा बुड़ीछि एवं डंगारे 15 बड़े 20टी लाइफ जैकेट मध्ये रहितला। एने हमर प्रतिनिधि अधिक सूचना दउथले।